नमस्कार मित्रों, मैं स्वरण पहाड़ी देवभूमि उत्तराखंड से, देवभूमि उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट पौड़ी। और आप देख सकते हैं मित्रों, दूर से लिया गया श्रीनगर चौरास का ये बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। और आप देख सकते हैं मित्रों, श्रीनगर हाइड्रो पावर प्लांट के लिए जाती हुई ये पावर चैनल। और ये सामने का बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हो देव।